what a wonderful bunch of actors we've got in this movie. I mean, तो अक्सर ये मतलब काफी रिएक्शंस थे हमने जब बताया कि ये 5 मिनट दिखानी है हमें पिक्चर की, तो यार 5 मिनट कौन दिखाता है यार, ट्रेलर 1.5 मिनट 2 मिनट 2.5 मिनट मैक्सिमम 2.5 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए. तो व्हेन यू हैव सच पावरफुल एक्टर्स ना, बस ठीक है. अब बड़ा दिल दिमाग से लगी हुई है, कर लो आप. एंड बंच ऑफ एक्टर्स, मतलब एक से बढ़कर एक, आप पूरा सीन देख लो. एंड दैट इज द रीजन व्हाई वी थॉट अगर परफॉर्मेंस कंसिस्टेंटली, अक्सर होता क्या है व्हेन वी गेट इनटू दिस जॉनर फिल्म्स ना, तो हम गिमिक्स मिक्स में डराने के चक्कर में जंप स्केयर दिस दैट एंड द अदर उसमें घुस जाते हैं. But when you have such brilliant actors, then each scene, I'm telling you, each scene, मतलब मन तो कर रहा था कि पूरा पिक्चर ही दिखा दूँ अभी, ठीक है, देख लो जहाँ तक मर्जी है देख लो, 15 मिनट दिखा देते हैं, ठीक है. सो वेन यू हैव सच ब्रिलियंट एक्टर्स एंड वेन वेन द विजुअल्स हैव बीन क्रिएटेड सो ब्रिलियंटली बाय अभिनव, वॉट ब्रिलियंट विजुअल्स अभिनव, वॉट वॉट लवली. एंड सुप्रतिम, वेर आर यू सुप्रतिम? या आर सिनेमेटोग्राफर, विजुअल्स देख के पता चल गया होगा. या व्हाट लवली विजुअल, सच साउंड डिजाइन, लुक एट द म्यूजिशियंस वी हैव हियर, सुचिता, करण, वेर आर यू करण? सेंटर बैक देयर, ओके. सो करण एंड राही इज मिसिंग राइट नाउ, इज इन कश्मीर, मजा ले रहे हैं वहां पे. तो व्हेन यू हैव सच ब्रिलियंट टीम, एवरीथिंग, द साउंड डिजाइन, एवरीथिंग यू नो इज सो ब्रिलियंट कि मन कर रहा था कि यू नो, सॉरी यू आस्क्ड मी अबाउट एक्टर्स, राइट? या दे आर ब्रिलियंट, थैंक यू. You can just go on and on. एक और चीज, you know, writing की बात कर लेते हैं. Of course, जो भी हमने यहाँ पे देखा, writer के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए. Oh, हमारे साथ ही तो हैं यहाँ पे writer. So quickly, you know, talk to us about the fact कि आपने भूतों से कितनी बार ऐसा encounter हुआ या नहीं हुआ सर कभी कुछ? इन भूतों से परिचय कराया मुझे करुण पुंछे ने. करुण, where are you? There. So I wasn't aware of this concept of panchak. Right, and Karun introduced me to this world of panchak, and when I started reading more and more about it, and when I found the reference in Garuda Puran, and if you read what is written there about what happens when death happens during panchak, it's very scary, right? It's extremely scary. It unnerves you completely, right? And that's when we thought that there lies a brilliant gem of an idea. Right, and it's rooted in our tradition, in our practice. Hazaron saalon se log mante aa rahe hain. So much so, so it may not be that, may not be panchak, but I'll tell you something. Bhishma Pitamaha, when he was lying on this bed of arrows, despite the fact that he had Ichha Mrityu as a boon, right, and he was lying there for 58 days, right, bleeding maybe. God knows how much pain he must have been in trying to be like that, right? And he lay there like that. One of the reasons, and I read about it in the Mahabharata, there is a quote there which says that, you know, it's in our belief system, you know, we don't attain moksha, we don't get moksha if the time is not perfect, if the time is not right. And imagine this is all because of alignment of 5 nakshatras. Right, and today is the last day of panchak, by the way, for the month of August. So it's a very sort of, right now the time is good, so we've picked up a good muhurat so that you are all safe. Yeah, trust me. And when I looked up, and I looked up that today is the last day of panchak, and I looked up the timings, the evil time is also kind of approaching. What is the time right now? Yeah, so it's going to be now knocking very soon, right? But we are all in good company, so I'm sure we'll be safe here. I have to mention, you know, it takes courage. Making films in India today independently is extremely tough. Bahut, bahut mushkil hai. Picture banana,
ऊपर से रिलीज करना. नाउ दैट हैज ओनली बीन पॉसिबल. ही इज नॉट हियर टुडे. ही इज डूइंग समथिंग दैट विल हेल्प अस मेक मोर मूवीज टुमारो. ही इज प्रॉब्ली राइट नाउ मेकिंग मोर मनी. Yeah, so my friend, my partner, the producer Vinay Reddy, he's right now attending an AGM because of which he could not attend. But it takes balls of steel to be able to, you know, to be able to back a project like this, to believe in a story, and he believed in the story and he said, "I'm going ahead. We want to be doing this film." So that is what we have. We have Taruna, if she wants to represent Vinay. So Taruna is a director of our company. She's here. Thank you so much. And Vinay would be very happy to know that you all, and I'll assume, I think I'll tell him that you all love the trailer. Yeah. Yeah. So thank you all. यार अभिनव ये तुम्हारा टाइम है यार. सो गिव इट अप फॉर दिस सुपर्ब डायरेक्टर लेडीज एंड जेंटलमैन अभिनव पारीख के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए. यू नो बिफोर आई टॉक टू हिम आई हैव टू टॉक अबाउट हिज फिल्म जिसका कुछ दिन पहले हमने एक लॉन्च किया था, एक इवेंट किया था. वहां पे दिस मैवरिक डायरेक्टर जिनके साथ इन्होंने बड़ा क्लोजली काम किया है, अनुराग कश्यप साहब आए थे एंड ही वॉज टॉकिंग, अगर आपकी विजन बड़ी है तो कोई भी फिल्म बड़े पर्दे पे बड़ी लगती है. एंड दैट इज एग्जैक्टली व्हाट यू हैव डन विद अ वेडिंग स्टोरी सर. आई मीन इट. 30th August इज व्हेन वी विल गेट टू सी दिस मूवी. लेकिन सबसे पहले, ये इतना बढ़िया कपल है सर, इतने अच्छे अच्छे दिखने वाले लोग हैं, आपको ये नहीं लगा सिर्फ आउट एंड आउट लव स्टोरी बना देता हूँ? सर क्या है ना, फिल्म मेकिंग मुझे लगता है जब तक कुछ ट्विस्ट ना होना तो मजा नहीं आता है. तो जो इतना प्यारा कपल है उसके साथ कुछ ट्विस्ट ना हो, टर्न ना हो, तो फिर मज़ा नहीं आएगा ना ऑडियंस को. लगना चाहिए थोड़ा झटका, लगना चाहिए थोड़ा धक्का लगना चाहिए. सो या स्टोरी वैसी ही थी कि एक कपल किस तरह से इन सिचुएशंस में फंस के और फिर किस तरह से निकल सकता है. दैट इज़ आर वेडिंग स्टोरी. बिकॉज या सो एक वेडिंग भी उसी तरह होती है. सो या ट्विस्ट एंड टर्न्स. सी आई थिंक एक फिल्म होती है, उसकी जो स्टोरी होती है उसके हिसाब से उसका ट्रीटमेंट और जॉनरा यू नो डिसाइड होता है. सो द स्टोरी इज सो पावरफुल, ठीक है, तो मुझे लगता है जॉनरा इसका बैकबोन है. हॉरर इज द बैकबोन, बट द थिंग द स्टोरी इज सो पावरफुल. मुझे लगता है कि इंटेंस हॉरर हमेशा वर्क करता है अगर उसे अच्छे से बनाया जाए. शैतान इज द एग्जाम्पल, ठीक है, तो ये कुछ उस तरह का है और एक इंटेंस हॉरर का एक सर्टेन ऑडियंस है और मुझे लगता है उन लोग ये फिल्म के लिए मतलब टूट पड़ेंगे. या सो द स्टोरी कम्प्लीटली, मतलब अगर एक फिल्म मेकर कोई भी फिल्म बनाने के लिए रेडी होता है तो उसके पीछे स्टोरी सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है. And when I met Shubhoda first time and he told me, as you mentioned, कि हम पिछले इवेंट पे जब कुछ और कर रहे थे तो वो थोड़ा ड्रामा कॉमेडी था. सो वैसी चीज़ें आ रही थी बट मुझे करना नहीं था. सो when I met him and he told me कि this story is based on Panchak and this is horror और ये सारी चीज़ें, तो मुझे भी नहीं पता था. Then I told him कि give me 1-2 days का टाइम बिकॉज आई डोंट नो अबाउट दिस थिंग. मैंने जब पूरा पढ़ा देन आई वॉज लाइक कि ये जो चीज़ है पंचक, ये इतना ज़्यादा टॉक अबाउट थिंग है. मतलब गूगल खोल के मैंने देखा, सो देर आर आर्टिकल्स ऑन गूगल जो कि फिल्डअप है गूगल इससे, 5 of a family डाइड मिस्टीरियसली. सो आई वॉज लाइक दैट टॉपिक इज़ वेरी यूनिवर्सल, सो वाई नॉट. एंड स्टोरी इज़ सो पावरफुल, स्क्रीन प्ले वॉज सो पावरफुल. तो फिर उसके बाद कास्ट, मतलब दीज एक्टर्स आर एक्चुअली हैंड पिक्ड. लक्ष्मीर, अक्षय सर, वैभव, मुक्ति एंड हुएवर, मोनिका, लाइक हुएवर इज पार्ट ऑफ द फिल्म. अगर आप देखोगे कि एक सीन में भी किसी ने परफॉर्म किया है ना, तो ब्रिलियंट है. मतलब आप भूल नहीं पाओगे उसे. द क्रेमेटोरियम अटेंडेंट वॉज देयर फॉर 3 scenes बट आप भूल नहीं सकते उसका चेहरा जब आप फिल्म देखते हो उसके बाद में.
एंड एज दादा मेंशन कि इतनी बढ़िया टीम थी, तो एक फिल्म के पीछे का बैकबोन होता है उसकी टीम. डायरेक्टर तो सिर्फ ऐसे ही साथ साथ चल रहा होता है, बट सब ने अपना आई थिंक 200% दिया. लाइक सुप्रतिम और मैं जितने भी नाम लूँ वो कम हैं, सब ने अपना 200% दिया. 30 days इन देहरादून आई थिंक द मोस्ट फन 30 days. तो वही बैकबोन था एक फैमिली की तरह फिल्म बनाना. थैंक यू सो मच डायरेक्टर साहब के लिए एक बार जोरदार तालियां. पीओपी दादा एदिके ऐसो ना, ऐसा कैसे, वी वांट यू हियर. ऑफ कोर्स एक एक फ्रेम जो हमने यहां पे देखा दैट मेड अ लॉट ऑफ डिफरेंस. एंड एज शुभोदा ऑल्सो सेड, वो जंप खाली डराने की कोशिश नहीं की गई है, आपको बांध के रखती है कहानी, और उसके बाद जब वो कुछ एक मोमेंट्स आते हैं तो आपकी लिटरली वाट लग जाती है. आई डिडंट फाइंड एनी गुड वर्ड. दादा प्लीज, सो व्हाट डू यू हैव टू से. यहाँ ये जो रिस्पॉन्स मिल रहा है, इतना प्यार और इतना स्माइल्स जो चेहरे में दिख रही है. ऑफ कोर्स दादा इज अ नेशनल अवार्ड विनिंग सिनेमाटोग्राफर, ऑफ कोर्स वी ऑल नो दैट. कमाल है सर, कमाल है. प्लीज बताइए थोड़ा सा इस टीम के बारे में, और वो कौन कौन से ऐसे फ्रेम्स थे जो आपने शूट किए लेकिन हमें देखने को नहीं मिले, जरा अंदर की बातें बताइए इन लोगों के बारे में. So actually, I feel very, I have a lot of gratitude for Shubhoda and Avinav, because very honestly, मैं जब सुना था हॉरर फिल्म है, मैंने ना कर दिया था नहीं करना है करके, because I don't like watching horror films. And that's what Avinav told me, that's the reason why we thought that, you know, Supratim, you should come on board, because I think you will make it some difference to the film. And I guess it's up to the audience now who will feel that how different it is, and in terms of a film, in terms of other horror films that we get to watch, and what is the difference with A Wedding Story. So yeah, that way I think Avinav, Shobhoda, and we all as a team have come up really well. As Avinav was saying, 30 days we had lot of, I mean, night shifts, day shifts, and it was chilling cold. And I know cold is good in mountains, but when you're working, it's not. So you realize those chilling nights, how difficult it is to work throughout the night. But yeah, I mean, at the end of the day, it's a film doesn't lie with us right now. It will get released and it will lie with the audience. And I'm sure that everybody who has performed here, they have just given their best. I mean, be it anyone. I can't. It's like everybody is sitting out here, Monica se leke, Mukti and everyone. So I believe it is a team performance which is there on the screen, and I believe people are going to love it. That's all. Thank you. Thank you so much, sir. And a promising actor. Along with him, I'd like to invite someone who's always happy-go-lucky. वो हमेशा मुस्कुराती रहती हैं. फिर चाहे वो act कर रही हो या dance कर रही हो या जो भी performance दे रही हो. Give it up for Mukti Mohan, ladies and gentlemen. Please put your hands together for her. अब इस cast का एक ऐसा हिस्सा जिनके लिए इतना ही कहूँगा, उनको सब बोलते हैं. आपको देख के बचपन से बड़े हुए हैं. मैं नहीं बोलने वाला हूं. He's as fit as ever, as happening and as smart as ever. Give it up for Akshay Anand, ladies and gentlemen. Welcome, sir. So good to see you. Of course, अपने आप में, you know, acting की मतलब एक class है ये, चलती फिरती master class है. So thank you so much for being here and being a part of this film. And फिर वो जिन्होंने ये सारा कलेश शुरू किया है, जिनके चक्कर में सारी पंगेबाजी हो रही है, लक्ष्मीर सिंह सारन, ladies and gentlemen, डिजिटल डोमेन में ऑलरेडी किल कर रहे हैं. फिल्मों की बात करें या जहां कहीं भी, कमाल की फैन फॉलोइंग. एंड नाउ ladies and gentlemen, द gorgeous लेडी who's sitting over here. अभी कुछ दिन पहले ही एक ब्लॉकबस्टर में इनको देखा है. उसके अलावा अगेन डिजिटल डोमेन से लेके, जैसे मैंने कहा ना शुभोदा, मैं बोल रहा था हैंडपिक टीम है ये बिल्कुल आपकी. मोनिका चौधरी, ladies and gentlemen, give it up for her. Welcome, welcome, welcome. हमारी टीम के बड़े सारे और भी लोग हैं जिनसे बातचीत करेंगे. वील हैव अ फाइनल फोटो ऑप विद द टीम, बट वील स्टार्ट विद वैभव. वैभव क्विकली, दादा आप इधर आओ. हाँ जी वैभव, टॉक टू अस अबाउट दिस टीम एंड दिस बॉन्ड, यू नो, बिकॉज जैसा आप कह रहे हो स्क्रीन पे तो हम डर गए, लेकिन दादा ने यहां बताया वी हैड अ लॉट ऑफ फन. टू टॉक टू अस अबाउट दिस टीम एंड ऑफ कोर्स द एंटायर एक्सपीरियंस. हेलो, फर्स्ट ऑफ ऑल द एक्सपीरियंस वॉज रियली ग्रेट. जैसे अभिनव सर ने कहा कि वी वर शूटिंग फॉर 30-35 डेज इन देहरादून, एंड
वो शहर से भी मोहब्बत हो गई एंड द लवली कास्ट एंड क्रू. इट वॉज़ लाइक अ फैमिली एंड वेन आई से दैट इट वॉज लाइक अ फैमिली जेन्यूनली मीन इट. और बाकी सब ने तो बहुत बताया कि एक्सपीरियंस कैसा था. इट्स एग्जैक्टली लाइक आई सेकेंड दैट थाट. मैं एक ज़रूर कहना चाहूँगा कि जब जॉनरा आता है तो मेरा रुझान ज़्यादा हमेशा रोमांटिक या फिर ड्रामा की ओर रहता था रादर दैन हॉरर. तो जब पहली दफ़ा मैं मिलने आया था शुभदा से एंड व्हेन आई हर्ड द स्टोरी ऑनेस्टली आई वाज लाइक एज एन ऑडियंस मेरे लिए क्या है इसमें लाइक विल आई गो. बट ऑनेस्टली दिस इज़ फॉर ऑल द पीपल जो जिनका हॉरर जॉनरा इज़ नॉट द फेवरेट जॉनरा बट दिस फिल्म इज़ आई फील इट्स अ वंडरफुल कॉम्बिनेशन ऑफ रोमांस ड्रामा एंड एट द बैकड्रॉप उसका है पंचक. सो आई फील जिनका जिनका रुझान हॉरर मूवीज़ की ओर नहीं है वो वेडिंग स्टोरी देख के ज़रूर इन्जॉय करेंगे बिकॉज देर अ ब्यूटिफुल लव स्टोरी देर अ ब्यूटिफुल फैमिली एंड एंड ऑल दीज ब्यूटिफुल थिंग्स आर इन्वॉल्व. सो डेफिनेटली प्लीज़ कम एट द थिएटर्स एंड आई एम श्योर दैट यू विल लाइक द मूवी ऑन 30th of August. थैंक यू. मैं पिकी चूजी क्यों लग रही हूँ आपको? ओके ओके. सो आई ऑनेस्टली टेल यू दिस इज माय डेब्यू. आई थिंक एक कलाकार को बनने में एक परफॉर्मर को बनने में जितना टाइम लगे ना वो बहुत अच्छा है. द फर्स्ट डे आई रिमेम्बर द कॉल दैट आई रिसीव्ड फ्रॉम अभिनव सर. And he actually saw my performance during the editing of Thar. And he was like, she's not just a dancer, she can act also. And wherever I used to go, I used to say that, main acting bhi karti hu, please, main audition dena chahti hu. I used to tell every director, like all the directors that I look up to. And whatever opportunities that you get, you know, I'm so, so, so grateful that he saw something and that is the reason I'm standing here today. And Shubhoda, I don't know what to say. He is one man army. He knows the music, he knows the characters, he knows what and how he wants things to unfold in front of the audience. And I think when people walk with like a very, very clear thought and they are certain about how they want the movie to be and the story to be, I was like, I'll do anything. You just tell me when to come on set and I'm going to be ready. You want me to jump from somewhere, you want me to cry, you want me to be cheerful. And I surrendered to this process only because of Abhinav sir and Shubhoda. And no matter what you do, I don't think actors can say that, you know, that we are running the show or we are the hero or we are the heroine. It takes a lot for the entire team to frame you, to light you, for the co-actors to give you that emotion. And I think this is a dream team that we all have worked like a family, been like a family, and we really chilled together and really felt the drama of the wedding. And I'm really, really grateful right now. And I'm so, so, so excited to see the entire film and everyone's reaction. Absolutely. हमारे साथ भी यही है. कुछ आवाजें आ रही थी, लक्ष्य भी ऊपर ही देख रहे थे क्या होने वाला है. मत बोलो, डोंट से दैट. सर ने जैसे ही बोला तीन लोग उठ के डर के मारे चले गए, है ना. सर ने अनाउंस ही किया था. अक्षय सर, दिस वन्स फॉर यू. जैसा मैंने कहा, इतने सालों से यू बीन देयर इन द इंडस्ट्री और जितना प्यार शायद पहले दिन मिला था आज भी उतना ही मिलता है. यू लिटरली लाइट अप द स्क्रीन, वी सी यू एंड वी आर लाइक, अरे हम तो इन्हें जानते हैं, है ना. ये जो कास्ट है या जितना भी अभी हमने देखा, व्हाटएवर वी हैव सीन इन दिस प्रीव्यू, उसको देख के भी लग रहा है कि हाँ यार, ये बड़े रिलेटेबल कैरेक्टर्स हैं. वॉज दैट द रीजन टू से यस टू दिस मूवी या क्या था? एक्चुअली द रीजन फॉर सेइंग यस टू दिस मूवी वाज दैट व्हेन आई वाज कॉल्ड बाय अभिनव टू द ऑफिस to get a narration for the idea in the film. When I landed up over there, I met Shubho sir for the first time. Right. And when he was narrating this whole idea to me, I did not believe it. Mera pehla reaction ye tha, aisa nahi hota yaar. But I do have a very, very close astrologer friend of mine. And I would like to mention this, that stars and astrology does make a big difference in our lives. The position of the stars at the time you're born will determine your destiny. And I'd like to say that with all authority because I've experienced it. So when Shubhoda,
you know, related the whole thing to me. I went to my astrologer friend and I called him up. His name is Vimal and I said, Vimal, aise aise maine suna yaar panchak mein. Haan, hota hai yaar. Wo putliyan banani padti hai paanch. Aur unme jaan dalni padti hai aur jab tak unko jalaya nahi jata hai, pure khandan ke log kam se kam paanch log mar jate hain. I got very interested by that whole thing, very intrigued. And I called up Abhinav sir and I told him, I said, I am doing this film hands down and I want to be part of this film for whatever reasons. And one of the main reasons is this, that I want to be part of showing the audience what it is to experience something like Panchak in your lives. And I think that it's been a great endeavor of the direction team, the writing team, the actors and everybody. We put in 100% to bring to the audience and show them what exactly can happen with a certain kind of situation in your life when something like this happens, how you could react or what could happen to you. You could either destroy yourself or you could come out of it. The culprit, of course, being Lakshvir. Without him, I don't think this movie would have been possible. He's basically the sutradhar. And he's all the actors, I mean, including him and all of us, we've put in 100% and we're expecting that the audience will like the film. Sure, yeah. Sir, we are sure. And Bollywood masala entertainer, you know, with this huge star cast, you know, you're there. Then you are a part of this digital show, jahan pe aap already kill kar rahe hote ho. And then when you come to something as organic as this, as he said, independent producer hai, wo sabko saath leke aaya hai, handpicked cast hai, and experience dekho aap yahan pe, to kitna difference aa jata hai? How was it for you? कोई डिफरेंस नहीं आता, वहां पे किल किया है, यहां पे भी किल कर दिया. दिस इज द कॉन्फिडेंस दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. लवली. नो, वेरी ऑनेस्टली, ये फिल्म जब मैं साइन करने गई थी, जब मैं पहली बार शुभोदा से और अभिनव सर से मिलने गई थी, मैं देख के इनसे मिलके ही मुझे लगा था यार ये तो मजेदार होने वाला है, ये तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है. ऑन टॉप ऑफ दैट मुझे भी नहीं पता था पंचक होता क्या है. फिर इन्होंने बोला, मैंने बोला कि सच में होता है क्या सर, मतलब क्या. मैं तो हॉरर बहुत देखती हूँ, रोज़ रात को देख के सोती हूँ. तो आई वाज लाइक, यू नो, इज इट स्कैरी, इज इट नॉट स्कैरी, व्हाट्स गोइंग टू हैपन. तो उन्होंने बोला आप गूगल करो अभी इसी वक्त, और मैंने उसी वक्त गूगल खोला है और मैं बहुत डर गई. बिकॉज इफ़ यू गूगल राइट नाउ, इफ़ यू गूगल राइट नाउ व्हाट हैपन्स इफ समबडी डाइज इन पंचक, यू विल फाइंड न्यूमरस आर्टिकल्स वेयर पीपल से कि पाँच लोग फैमिली के मर गए इफ़ यू डोंट डू दैट. तो दैट गॉट मी कन्विंस्ड एंड दैट गॉट मी ऑल्सो इंटरेस्टेड, क्योंकि ऐसा पहले कभी कुछ बना नहीं है. एंड दैट्स वाई आई एम अ पार्ट ऑफ दिस फिल्म. एंड शूटिंग इट वॉज अ वंडरफुल वंडरफुल एक्सपीरियंस. ब्लॉकबस्टर कास्ट के बाद एक बहुत बहुत टैलेंटेड टीम ऑफ एक्टर्स के साथ मैं काम कर रही हूँ. सो इट्स अमेजिंग एंड लेट्स सी, फिंगर्स क्रॉस्ड. एब्सोल्युटली, थैंक यू सो मच. Or Jobi, you know, as we are saying, you are the main culprit. It has all happened because of you. When you were told about this thing, he's like, nahin, nahin, it's the stars. It's the stars. It's the stars. You know, everybody shared their experience. Aap batao, aapke liye kaise tha shuruaat? How did it happen for you? Sir, mere liye to, I mean, yahan to all, everyone has done a lot of work, and I'm just beginning. And mere liye, I think this was one of the first projects where the director and producers called me in the office, met me and said, we want you to do it. मतलब मैं तो अभी तक auditions दे दे के मेरे को काम मिल रहा था. तो अभी पहली बार हुआ किसी ने बोला कि बस हम चाहते तुम करो. आई थिंक दैट इज़ वेरी, देर इज अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट इन दैट एंड दैट्स वेरी सेल्फ अश्योरिंग. सो आई वॉज वेरी हैप्पी एंड ग्रेटफुल. और मैंने हाँ, मैं तो हाँ ही बोलना था. पहली बार कोई बोल रहा है कुछ कर लो सीधा, तुम मना क्यों करोगे. और वो भी इस लेवल का. हाँ, एंड इट्स टर्न आउट रियली वेल, बिकॉज ऑफ कोर्स I think the kudos to the whole team. I think they've done, everyone's done a very, very good job. And I feel that it'll speak for itself rather than me saying anything. Absolutely. Fingers crossed. Aur baaki to humne dekhi liya. Ek cheez add karunga. So, abhi aapne sabko suna. Aur aapne pucha cast ke baare mein. Handpicked. Why? So, actually, film mein aur inke basic nature mein zyada difference nahi hai. So, everyone is like, Vaibhav is like an anchor. Mukti is very हैप्पी चुप्पी. नेहा जो मोनिका ने प्ले किया है, ही इज़ वेरी लॉजिकल. सो दैट इज़ द रीज़न. एंड अक्षय सर अगेन लाइक अ फादर फिगर, तो वो एकदम फिट बैठा है कास्ट. दैट्स व्हाई वी हैंड पिक्ड. आई एम श्योर. और वो रिलेटेबिलिटी जो मैं बोल रहा हूँ ना, वो दिख रही है यहाँ पे. क्विकली अक्षय सर, इफ़ यू हैव टू टॉक, ऑर्गेनिक होने की बात कर रहा हूँ ना यहाँ पे, टॉक टू अस अबाउट दिस टीम, स्पेशली द प्रोड्यूसर एंड द डायरेक्टर.
ये बहुत अलग है. हैव यू लाइक वर्क विद पीपल लाइक देम इससे पहले? बिकॉज सिंप्लिसिटी की बात नहीं कर रहा हूं मैं यहाँ पे, यहाँ मैं वो डेडिकेशन, दैट पैशन. एंड जिस तरह से ये लोग इस फिल्म की बात कर रहे हैं, वो एक चमक इनकी आंखों में दिख रही है. टॉक टू अस अबाउट दैट. शुभोदय, आप प्लीज यहाँ खड़े हो जाओ, नहीं तो लड़ाई हो जाएगी. सो आई लाइक टू से दैट आई बिगन माय करियर, आई वाज माय करियर, आई बिगन माय करियर विद अ पर्सन कॉल्ड देव साहब देवनंद. एब्सोल्युटली. सो व्हेन आई वाज टेकन इनटू द इंडस्ट्री, आई ऑलरेडी वाज वर्किंग विद पीपल ऑफ दैट स्टैंडर्ड, एंड देन आई वाज मेंटर्ड बाय महेश भट्ट. भट्ट साहब हैज बीन अ बिग मेंटर टू मी. And when you work with people like that, you set a standard of people that you're going to work with in the future. Yes. So anybody below those standards is somebody that you say no to. I mean, I'm sorry to say that, but you want to be a part of any endeavor or any project because of the kind of people that you're going to be working with. Yeah. So when I met Shubhoda for the first time in the office and I met Abhinav, I knew that I was going to be submitting myself and my career and this role to people who are going to be, you know, projecting me in the best possible way. Absolutely. And the way that I would like to be projected. So I gave it all to Shubha sir and to Abhinav because of the way they brought the project together, the kind of concept that they believed in. Yes. You see, when you say that, you know, certain films are based on reality or certain films are based on real facts, this is one film that is based on real facts. See, when you say that a film is based on a real fact, it doesn't have to be a real story. It can be a real concept. It can be real, something to do with reality in life, something to do with a concept like Panchak. And then how do you carry that out? How do you make a story that revolves around that and creates that kind of impact with the audience that makes you feel ke, wow, I mean, this whole subject or this concept has been, you know, attempted with in the best possible way. And that's what I'd like to say about Shubhoda and Abhinav, that, and even them, sir. I mean, because, you know, visuals are very important. Obviously, the concept of film is audio and visual. Absolutely. Right? Yeah. So when you're watching audio along with the content that's being provided to the audience, and then you're watching it through a visual, I mean, the impact has to be 100%. And if two people are, you know, narrating a concept to you and telling you that this is the concept and this is how it's going to be visualized, this is how it's going to look, then you know that you're in best hands. So I'd like to say that I was very privileged to, and you know, I was honored when they called me in and said that we want you to do the film. And I don't think we ever had any, you know, like discussion after that. It was just readings that we had in the office, and then I met the cast, and then I loved everybody. We just took to each other, and then, you know, it was like we went over there, and then, you know, shaadi ka jab mahol hota hai, agar aap usko acting bhi kar rahe hote hain, to ek shaadi ka mahol jo hai, wo subconsciously aapke, you know, as an actor, it just goes into your system. So we were actually, you know, having a great wedding over there in Dehradun with the cast, you know, while we were shooting, while we were not shooting, we were just kind of, you know, having fun. And when we were on the sets doing serious scenes, we were actually doing serious scenes because we're getting into the characters. So it was a great experience, and I would, hands down, if they call me for work, I mean, Shubha sir and Abhinav, anytime, I'm hands down with them. Lovely. Any day. I'll submit myself to them. Give it up for this team, of course. For the music also, I'd like to mention the music is amazing. And the music in this film is so, so wonderfully, you know, gelled with the whole concept that it needs some sort of recognition. I'd like to call ma'am head and please, I mean, give it up for her, ladies and gentlemen. I have taken the privilege to do that. I mean, I'm sorry, but I really, really want to mention about the music because it really, really, the songs really haunt me, and I really love the music so much. Yeah. Karan, sir, please. Ma'am, talking about music, abhi tak sir ne shaadi ki bhi baat, you know, we've only seen the serious stuff. So talk to us about the entire musical journey of this film, if you, you know, have to. In fact, मैं बताऊंगी कि हमारा जो सबसे important music part जो है, राही, he is not here, he is in Kashmir. राही, me and Karan with Shubho's instruction, ये वहाँ से instruction आता था. हम लोगों ने किया है, एवरी टाइम कुछ बनाया, नहीं हुआ, ये वर्क ऑन इट, इस फिर से करो. तो इस तरह से था, और सारा ब्रीफिंग हमें जो मिला उस हिसाब से हमने कोशिश की कि इसके म्यूज़िक करें हम लोग. आशा करती हूँ कि सबको अच्छा लगेगा. एंड करण प्लीज़. इतना स्वीटली उन्होंने कुछ बोल दिया, आगे कोई बोल सकता है क्या? Yep, exactly that. No, Karan, you have to add something. No, so basically the music is very unique because we had to, well, once you see the film, you will understand why it had to be perfect for this film, because the acting is incredible. So we had to keep it at that level. So
you all should just see it. Was it a challenge? Was it a challenge? Because it's not your regular masala entertainer, you know? Exactly. That's the reason why. It is actually a big challenge because it's a horror film, but it has emotions in it. It has a lot of, I mean, there's family stuff going on. There's everything. So we have to cater to all the emotions, right? And keep the undertone of panchak horror going on. So yeah, it's challenging, but it was fun. I'm sure it was fun. We'll get to see it in theaters, ladies and gentlemen. Please. Can we all... Thank you so much. Okay, so we'll quickly take some questions. Taruna ma'am, please aaiye, of course. Manika, main alag se bulaunga, daantna padta hai. She like, bola tha nahi bolane ka. Thank you so much. Ji, aye. Now we'll do our questions. आवाज होते हैं उन सब चीजों का कितना ख्याल रखा है? बहुत ख्याल रखा है. आपने पंडित जी का गुस्सा नहीं देखा ट्रेलर में? तो सबसे ज्यादा ख्याल उसी चीज का रखा है. और जब आप फिल्म देखेंगे तो किसी भी तरह के सेंटिमेंट्स को हमने हर्ट नहीं किया है. इट इज जस्ट दैट ये एक मृत्यु के टाइम पे एक होती है जो प्रक्रिया, वो करनी होती है. और अगर वो नहीं करो तो उसका इम्पैक्ट क्या होता है फिल्म उसी बारे में. बाकी हमने किसी भी तरह की चीज़ों से धार्मिक मतलब कोई भी सेंटिमेंट को छेड़ने की कोई कोशिश नहीं करी है. सो आइडिया वॉज कि जब कॉन्टेंट में दम हो तो उसे दिखा देना चाहिए. तो दैट इज द ओनली आइडिया एंड वी वर कॉन्फिडेंट इनफ और रिएक्शन देख ही लिया. सो दैट्स द आइडिया. छुपाने की कोई ज़रूरत है नहीं कि हाँ ट्रेलर में हम बचा के रखेंगे फिर फिल्म में दिखाएंगे, ये रिवील करेंगे वो रिवील करेंगे. सो आइडिया वही था कि कॉन्फिडेंस है, कॉन्टेंट में दम है, दिखाते हैं, रिएक्शन लेते हैं. और रिएक्शन इतना अच्छा था, थैंक यू आप सभी लोगों को. आपको अच्छा ही लगा, मैं इधर खड़ा होके इसीलिए देख रहा था, वहाँ नहीं बैठा. सो थैंक यू सो मच एंड आई होप कि ऑडियंस को भी इसी तरह से पसंद आएगी. बिकॉज जैसा वैभव ने भी बोला कि इट हैज़ एवरीथिंग, लाइक सेलिब्रेशन, इमोशन, ड्रामा एंड ऑब्वियसली हॉरर. सो आई होप कि सारे लोगों को, एवरी काइंड ऑफ ऑडियंस विल लव दिस. सो वैसा कुछ फील हुआ नहीं. सो व्हेन आई केम ऑन बोर्ड ऑन द प्रोजेक्ट तो मेरी शुभदा से ना बहुत डिस्कशन होती थी इन चीज़ों को लेके कि ये होती है चीज़ें या नहीं होती है. तो वन डे ही सेड कि यार हम हॉरर बनाने जा रहे हैं, यू हैव टू कम्प्लीटली सरेंडर टू द जॉनरा. अब वो अगर होता है या नहीं होता है, बिकॉज आई एम वेरी रैशनल, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मैंने फील नहीं किया तो शायद नहीं होता. बट ही सेड कि होता है या नहीं होता है वो डिस्कशन में हम घुसने नहीं है, हमें एकदम कॉन्फिडेंटली एग्जीक्यूट करना है. मैंने कहा ठीक है. सो क्रेमेटोरियम के सीन्स आपने देखे. सो वी आर शूटिंग इन रियल क्रेमेटोरियम फॉर टू डेज. तो देहरादून में रियल क्रेमेटोरियम में हम शूट कर रहे थे. और जो इलेक्ट्रिकल वाला है वो वर्किंग नहीं था, बाहर जो नॉर्मल था वो वर्किंग था. ऑन डेली बेसिस वो दो दिन हमने 15 से 16 डेड बॉडीज जलती हुई देखी है. और हम लोग अंदर शूट कर रहे हैं, द गैसेज एंड एवरीथिंग बिकॉज ऑफ द बॉडीज बर्निंग, तो वो सब चल रहा था. एंड क्रिमेटोरियम अटेंडेंट जो था वहाँ पे वो हमेशा हाई रहता था बिकॉज
सर्टेन एनवायरमेंट वैसा था. सो फर्स्ट डे आई हग्ड हिम एंड आई टोल्ड हिम कि ऐसा करना है ये वो. तो वो चलो फर्स्ट डे हो गया. सेकंड डे जब हम लास्ट सीन शूट कर रहे थे वैभव का, वैभव वॉज वॉकिंग थ्रू पायर्स, तो मैं खड़ा था आगे, शुभोदा मेरे पीछे खड़े थे और वो क्रिमेटोरियम अटेंडेंट एक कॉर्नर में था. एंड ही सेड कि नहीं नहीं ये लोग अच्छे हैं यार, ऐसे नहीं, नहीं नहीं सब बढ़िया है, हाँ वो ग्रीन जैकेट वाला बहुत बढ़िया है. एंड शुभोदा ने पीछे देखा, ही वॉज टॉकिंग टू समवन बट वहाँ कोई था नहीं. एंड ग्रीन जैकेट मैंने पहना हुआ था और मेरा डीए इनके साथ खड़ा था. सो हमने पैकअप किया, उसके बाद में हम वहाँ से निकले तो मेरा जो डीए था उसको पसीने आ रहे थे 2 डिग्री में. एंड कार में उसने मुझे बताया. एंड एक और अमेजिंग बात है, जब हम क्रिमेटोरियम शूट कर रहे थे तभी मेरी वाइफ वहाँ आई थी मुझसे मिलने, तो जब कार में उसने मुझे बताया तो मैंने उसे मना किया, मैंने कहा मेघना को बिल्कुल मत बताना ये सब हुआ है. सो या दैट वॉज द इंसिडेंट, लाइक आई वॉज ऑल्सो स्पूक्ड बट मैंने कहा ठीक है. और वो इतने प्रोसेस में थे हम, क्योंकि शूट हमें डेडलाइन में ख़त्म करना था, बट या क्रिमेटोरियम में ये हुआ था. And behind it, how did you thought of doing it on screen, and what was the envision that how did you think that this concept can be there on the big screen, how did you think about it? So ek director ko na execution karna hota hai aur uske liye script aur concept jab bahut acha ho to bahut easy ho jata hai. To mere liye na starting se cheeze easy thi. Shubhoda ne concept aur screen play jo sabse difficult part hota hai wo kar hi diya tha. तो मुझे तो जब मैंने पढ़ा बहुत अच्छा लगा, मैंने कहा यार करते हैं चलो, एग्जीक्यूट ही तो करना है. फिर जब कास्ट आई तो इतनी स्टेलर कास्ट हो, इतने मतलब कमाल के एक्टर्स हो आपके पास, तो वो पार्ट भी मेरे लिए इजी हो गया. तो मेरे लिए तो थ्रू आउट ये जर्नी बहुत इजी रही है, अपार्ट फ्रॉम दैट वन डे ऑफ क्रिमेटोरियम. बाकी अमेजिंग था बिकॉज मैं मतलब फिल्म की राइटिंग की जितनी तारीफ करूँ उतनी कम है. तो वो उन चीज़ों ने मेरे लिए बहुत ईजी कर दिया. विजुअल्स के लिए सुप्रतिम थे ही, तो मेरे लिए बहुत इजी पीजी थी सब चीज़ें. लाइक वैभव, सबने देख ही लिया है कि वैभव किस लेवल का परफॉर्म करते हैं. मुक्ति, एंड आई एम टेलिंग यू, मुक्ति ने बोला डेब्यू है बट ऐसा कमाल का डेब्यू आपने देखा नहीं होगा, शी इज़ अमेजिंग. एंड मोनिका, मतलब मोनिका को तो मुझे कुछ इंस्ट्रक्शन देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, बट एक चीज़ बोलूँगा, मोनिका ने सबसे ज़्यादा फिजिकली अगर किसी ने दुख झेला है इस फिल्म में तो मोनिका है. इसको हमने लटकाया भी है और 2 डिग्री में इसको कम से कम चिल्ड पानी में हमने 6 से 7 बार डुबाया है. सो सुबह 4 बजे, एंड शी वॉज हैंड्स डाउन, लाइक शी वॉज लाइक एक बार फिर करना है ठीक है, एक बार फिर करना है ठीक है. सो एवरीवन यू नो वॉज सो गुड एंड सो सपोर्टिव. तो मेरे लिए वो एकदम ईजी था हर चीज़. लाइक लक्ष्मीर, वो जो आपने देखा, लाइक वी हैड अ डिस्कशन वंस ओनली कि ऑडियंस को ये कहीं कम अक्रॉस वैसा ना हो कि मैं यू नो किसी चीज़ का किसी चीज़ को डाउनग्रेड कर रहा हूँ. तो सारी चीज़ें मतलब दे एवरीवन वाज लाइक अमेजिंग एंड उन्होंने 100% दिया, तो मेरे लिए सब कुछ बहुत इजी था. एक्चुअली ये आंसर का जवाब ना शुभोदा देंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि हम लोग टाइटल पे बहुत डिस्कशन कर रहे थे. सो वेडिंग बैकबोन है फिल्म का, एंड डिस्कशन करते करते एक दिन ना मेरे मुंह से यूं ही निकला, देन ही वाज लाइक यार ये तो बहुत बढ़िया है. एंड फिर ये टाइटल हमको मिल नहीं रहा था, कितनी डिफ़िकल्टी आए, वो सारी चीज़ें आपको शुभोदा एक्चुअली ज़्यादा बेटर बता पाएंगे टाइटल को लेकर. इफ यू आस्क मी, कोई साइंस था इसके पीछे तो नहीं था. लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, अच्छा लगा टाइटल अ वेडिंग स्टोरी. बात कर रहे थे अभी ना, हमने बोला वेडिंग स्टोरी, कमाल है यार, शादी में बर्बादी बढ़िया लगता है. ठीक है, आई बिलीव इन शादी बट यू नो, तो कोई साइंस नहीं था. यू नो देर आर टाइम्स व्हेन यू टेक इंट्यूटिव कॉल्स, इट वॉज जस्ट एन इंट्यूटिव कॉल एट द मोमेंट, इट साउंडेड नाइस, गुड, लेट्स गो एंड डू इट राइट. एंड देन एज वी काइंड ऑफ स्टार्टेड रोलिंग ऑन, अच्छा ही लगने लगा. मतलब एक इंट्रीग तो था कि आप कह रहे हो वेडिंग स्टोरी लेकिन है हॉरर, तो वो जो इंट्रीग था ना, दैट वॉज ऑल्सो वर्किंग फॉर अस, एंड दैट काइंड ऑफ ट्रिगर्ड अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस ऑल्सो ऑल अराउंड लाइक यू आस्क्ड. सो मैनी
इसलिए तो ट्रेलर दिखाते हैं इसलिए तो टीजर है, ट्रेलर है, पोस्टर है, मतलब भूत भूत निकल रहे हैं पोस्टर वोस्टर में तो सो माय क्वेश्चन टू अभिनय सर. लॉट ऑफ क्वेश्चंस में तो बात इसलिए चांस दिया है. थैंक यू सर. मुझे पूछना था लाइक आपका मूवी ट्रेलर तो बहुत अच्छा लगा हमें, तो आपने इस मूवी में जो कल्चरल एस्पेक्ट्स है और हॉरर दोनों का जो कॉम्बिनेशन है उसको बैलेंस कैसे किया और कौन सी डिफिकल्टीज आई आपको? सी अगेन डिफिकल्टी कोई नहीं आई, बट जो आपका पहला पार्ट है सवाल का कि कल्चर और हॉरर को कैसे वो किया, सो अभी शुभदा ने एक कहानी आपको सुनाई थी भीष्म पितामह के बारे में, तो अगर आप कल्चरली देखेंगे तो जो भी कहानियाँ आप सुनेंगे वो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी, और वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं डेथ, नक्षत्र और वो सारी चीज़ें जब मिला जुला के आती है तो एक्चुअली उससे आप हॉरर क्रिएट कर सकते हो, बिकॉज़ ये चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है. टाइम इज़ नॉट इन योर कंट्रोल, नक्षत्र आपके कंट्रोल में नहीं है, तो वो अगर आपके अगेंस्ट काम करने लगें तो हाउ कुड यू स्टॉप इट. सो वो बैलेंस मुझे अपने आप मिल गया कि ये किसी के कंट्रोल में है ही नहीं. सो स्टोरी में, स्क्रिप्ट में वो सारी चीज़ें शुभदा ने बहुत अच्छे से पिरो रखी थी. आई जस्ट वॉन्ट टू लाइक आई जस्ट हैव टू एग्जीक्यूट दोज थिंग्स रियली वेल. कुछ चीज़ों पे हमारा डिस्कशन होता था लाइक द क्रिमिटोरियम सीन, कि यार इसको बैलेंस रखना है थोड़ा, किसी की यू नो किसी के सेंटिमेंट हर्ट ना हो जाए, तो वी एक्चुअली केप्ट इट लाइक दैट कि हम किसी को किसी भी तरह से हानि मतलब किसी के भी सेंटिमेंट्स को हानि नहीं पहुँचाना चाहते थे बस. बट ये चीज़ें बियॉन्ड कंट्रोल है, अगर ये बियॉन्ड कंट्रोल चली जाएगी तो ऐसा होता है. दैट वॉज आइडिया. या हेलो, आई एम प्रशांत फ्रॉम NDTV. मेरा सवाल डायरेक्टर साहब, प्रोड्यूसर साहब दोनों से है. सवाल ये है कि जो जॉनर है ये हॉरर, एक टाइम पे कुछ लोग थे जो इस पे फिल्में बनाते थे, रामसर ब्रदर्स की बात करें, भाकरी, मोहन भाकरी की बात करें, उसके बाद अभी हॉरर कॉमेडी शुरू हुआ है. सो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको लगता है एक स्पेस हॉरर फिल्म्स का बाकी है जो बहुत सारे लोग ट्राई नहीं कर रहे हैं और उसमें एक ऑडियंस जो है वो देखने के लिए तैयार है और बिजनेस अच्छा हो सकता है हॉरर फिल्म्स का? मैं एक लाइन में बोल देता हूँ, शैतान ने बहुत सारा बिजनेस किया है, सो वो प्रॉब्लम नहीं है. फिल्म अच्छी है, कहानी अच्छी है, आपकी फिल्म चलेगी. नहीं, मैं कह रहा हूँ स्पेस है अभी हॉरर फिल्म्स का जो बहुत सारे लोग ट्राई नहीं कर रहे हैं, सो ये एक वजह आप लोगों ने भी इसीलिए ट्राई किया कि शायद एक सेफ गेम हो सकता है. नहीं, शैतान में ट्राई किया है एंड हमने इसलिए ट्राई किया, मैंने तो ये फिल्म लाइक इसलिए किया है क्योंकि कॉन्टेंट बहुत सुपर था एंड आई बिलीव कि कॉन्टेंट अच्छा होगा तो अपने आप चीज़ें ऑडियंस तक पहुँच जाएगी. कॉन्टेंट इतना रिलेटेबल है कि लाइक आई विल टेल यू कि जब हमने ऑनबोर्ड लेना शुरू किया लोगों को फिल्म पे, तो जैसे ही हम स्टोरी बताते थे पंचक के बारे में, या तो उस टाइम पता होता था नहीं तो वापस वो बंदा आके बोलता था कि अरे हाँ मैंने ऐसा सुना. सो इट्स सो रिलेटेबल, इट्स इन लाइक एवरी कॉर्नर ऑफ इंडिया, तो वो कमाल करेगी कॉन्टेंट वाइज. तो दैट इज़ माई आंसर. बाकी बिजनेस शुभदा बात करेंगे. प्रशांत सर. जी जी. या डिस्ट्रीब्यूटर्स कितने एक्साइटेड होते हैं हॉरर जॉनर को लेके? और पहला सवाल तो है, दोनों सवाल का जवाब बता दें. यस, तो ऐसा है हॉरर ना, मतलब आई वुड से शुरू में हॉरर वॉज अ वेरी वेरी नैरो सॉर्ट ऑफ जॉनर जिसमें भूत निकलते हैं, हाथ निकलते हैं, ठीक है, पीछे से कोई आता है भौ करता है, तो वो साउंड लेकिन आज तक किसी ने यूज नहीं किया, हमने यूज़ किया. वो बचपन से हम लोगों को डराया गया किस साउंड से, भौ, यही था ना. तो दिस साउंड वी हैव यूज्ड इन द फिल्म, राइट, एज आर साउंड ऑफ द फिल्म. दिस इज आर सिग्नेचर साउंड ऑफ द फिल्म. सो इट वॉज अ वेरी नैरो जॉनर आई वुड से, जहाँ पे मांस वांस गल रहे हैं, पिघल रहे हैं, वो वाले भूत पिशाच ये सब निकलते थे. बट इफ़ यू लुक एट द वर्ल्ड सिनेमा ऑल्सो, हॉरर के जॉनर आजकल वाइडन होते जा रहे हैं, राइट. साइकोलॉजिकल हॉरर भी है, राइट. सो देर आर ऑल काइंड ऑफ हॉरर देर आर गेटिंग एक्सेप्टेड बाई द पीपल एंड आई थिंक द यंग आर ऑल्सो. वो जम्प्स के है ना टिपिकली, आई थिंक, सी आई एम नो वन टू कमेंट ऑन वॉट वर्क्स और वॉट डज नॉट वर्क. आई डोंट थिंक आई नो एनीथिंग, राइट. बट वो जंप स्केयर वाला हॉरर का ज़माना शायद धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है.
वी गेटिंग इनटू मोर इमर्सिव जॉनर, इमर्सिव हॉरर, मतलब जो एनवायरनमेंट, जो जो यूनिवर्स ऑफ हॉरर है वो भयानक होनी चाहिए, राइट? यू आर गेटिंग इनटू अ स्पेस व्हिच इज़ वेरी स्कैरी. दे मे नॉट हैव थ्री गोस्ट्स कमिंग आउट ऑफ नोवेयर एंड स्कैरिंग यू, बट द यूनिवर्स हैज़ टू बी वेरी वेरी ईरी, वेरी स्कैरी, वेरी अनसेटलिंग. तो आई वुड से द वे दैट वी हैव वर्कड, ये एक अनसेटलिंग सा स्पेस है. ऑल्सो आई थिंक हमने जो कोशिश किया है, वी ट्राइड, इज दैट टू क्रिएट अ यूनिवर्स वेयर इट्स द हॉरर ऑफ अननोन. सबसे ज़्यादा डर उसी चीज़ का लगता है जब हम किसी चीज़ को जानते नहीं हैं. सो वी आर प्लेइंग विद द हॉरर ऑफ अननोन. इट्स द मिस्ट्री ऑफ अननोन. वी डोंट नो वॉट इज चेजिंग, बट समथिंग इज चेजिंग. इट्स एन, इट्स अ फोर्स, इट्स अ पावर, वी डो नॉट नो वॉट इट इज. तो डिस्ट्रीब्यूटर्स ऑल्सो आई हैव फेल्ट, जब अपना टीजर थिएटर्स में चलने लगा विथ 3-2 अक्रॉस द कंट्री, आर डिस्ट्रीब्यूटर, वेर इज ही, अच्छा ही इज नॉट हियर राइट नाउ, ही इज आउटसाइड, राइट? ही गॉट वेरी एक्साइटेड. वो मुझे एवरी अदर डे इज नाउ कॉलिंग मी सेइंग दैट आपका तो ओपन रिलीज करना चाहते हैं, हर एग्जीबिटर शोज बढ़ाना चाहते हैं, ये करना चाहते हैं, वो करना चाहते हैं, क्योंकि उनको एक्साइटमेंट लग रहा है टीजर पे. तो दैट आई थिंक वो जो जॉनर है वो धीरे धीरे वाइडन होते जा रहा है. सो दैट इज़ प्रॉब्ली ए गुड गुड न्यूज़ फॉर ऑल ऑफ अस. सो और भी मज़ेदार कहानियाँ देखने को मिलेंगे. थैंक यू. तो देखते हैं रामसे फिल्म्स की या भाखरी ब्रदर्स की, उसमें हमेशा या तो चर्च का बैकग्राउंड होता था, क्रॉस होता था और कब्र से भूत निकलते थे. ये एक अच्छी बात है कि हिंदू जो संस्कृति है, जो हमारी अपनी संस्कृति है, उसमें भी हम गरुड़ पुराण जैसा एक संदर्भ निकाल कर लाए, उसके लिए आपको साधुवाद है. तो वो जो कहानी आप ढूंढ करके लाए हैं एक सनातन संस्कृति से, उसमें भी कहीं भय हो सकता है. और हमारे नवरस जो नाट्यशास्त्र के हैं उसमें तीन रस विभत्स है, भयानक है और अद्भुत है. उन रसों की अगर कोई बात करता है तो जाहिर सी बात है गर्व का क्षण होता है. इस कहानी को बनाने में आपको कहाँ कहाँ से प्रेरणा मिली, मतलब क्या क्या पढ़ा गरुड़ पुराण के अलावा आपने? तो सबसे पहले तो आई वुड गो बैक टू करुण, बिकॉज अगर करुण ने मुझे बताया नहीं होता पंचक के बारे में तो शायद मुझे पता नहीं चलता. हुआ क्या है, आई थिंक कल्चरली थोड़ा फ़र्क हो ही जाता है कहीं ना कहीं. सो बंगालीज में ये प्रैक्टिस शायद या तो है नहीं, इसलिए हम भुगत भी रहे हैं शायद आजकल बहुत. मानते नहीं है शायद, इसलिए बहुत भुगत रहे हैं. तो आई हैव नेवर हर्ड अबाउट इट. मैंने कभी सुना नहीं, बचपन में भी नहीं सुना और देखा भी नहीं होते हुए. और एल्स मे बी आई हैव बीन वेरी लकी टू हैव नॉट एक्सपीरियंस दिस अराउंड माय फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, तो मुझे पता नहीं चला कभी. लेकिन ये हमेशा पता चला है. तो मेरा एक और इंट्रीग था सर, जब भी कभी मौत होती है किसी की, हमेशा मैंने देखा है घर वाले सबसे पहले पंडित जी से पूछते हैं, वो मुहूर्त अपने चेक किया, हाँ कि हाँ तिथि, राइट? व्हेन डिड ही डाई और व्हेन डिड शी डाई. आई थिंक इट्स एक्सट्रीम. दैट क्वेश्चन इटसेल्फ इज द इंस्पिरेशन. व्हाई इज द ट्रेडिशन सो सीरियस अबाउट नोइंग व्हाट एग्जैक्ट टाइम समवन पास्ड अवे? मतलब क्या ही फर्क पड़ जाएगा, 4 बजे 5 बजे ठीक है, शाम को गए, हम तो ऐसा नहीं कहते ना कभी. 5:26 को वो, you know, the death happened. So that was an inspiration for me to figure out why is it that kala harati, you know, time devours everything that is born. That's also I think the line from Mahabharat. So that was an inspiration, and we began there. Then because ek aur maine suna uske baad ki आफ्टर डेथ एक रिचुअल होता है, गरुड़ पुराण का पाठ किया जाता है. एंड समबडी टोल्ड दैट, आई थिंक सम ऑफ माई इंस्पिरेशन ऑल्सो केम फ्रॉम माई मदर. समबडी सेड दैट गरुड़ पुराण घर पर नहीं रखनी चाहिए. मेरी मम्मी ने मुझे फ़ोन करके बोला, गरुड़ पुराण खरीद, मुझे भेज, मैं पढ़ना चाहती हूँ. वो घर पर ही रखती है, पढ़ती भी है, ठीक है. अब माँ को कैसे कोई बताए, ठीक है. सो शी इज़ रीडिंग एंड शी ऑल्सो रेड, एंड देन आई स्टार्टेड रीडिंग. और मुझे ना पढ़ के डर लगने लगा. ट्रस्ट मी, इफ एनीवन एवर रीड्स, इफ यू रीड, वी ऑलवेज टॉक अबाउट इट, वी प्रॉब्ली डोंट रीड इट, बट इफ यू रीड
it is very unnerving, right? What's written there is very, very unnerving. And mostly it has to do with time, right? That call is so important, what sir just said. You know, the star systems, the alignment of stars. And just imagine, na, 5 nakshatra hai. Unke ek pattern se, pata nahi yahan kya ho jata hai, right? So today morning, I read about Louis Pasteur, jinke baare mein wo pasteurized milk, what we said, he was the one who invented that process. So he says, when you know a little about science, you don't believe in a superpower. When you have read science and you have understood science, you understand that there is a power, right? So I think that is what I've been a student of science, I've been a student of physics, actually. So aisa nahi ki maine bahut padha hai. Yeah. So janam kundli, timing, exact time of born, exact time of birth, exact time of death. So that was the inspiration. Then I read Garuda Puran. Then I will not lie, I did not read the entire Mahabharata back again. Okay, confession, kabhi nahi padha. Thoda hi padha. So I've read portions, right? I've read adaptations, I've read language adaptations because it was easier for me to read maybe. So then I read that as well. Then I started reading comments on... So I've been a very avid follower of the Gita. Main bahut bachpan se, I think I have it entirely memorized in my mind right now. So that I do, but ye sab padke, that is where the inspiration came, and then try to in the screenplay do as much as possible. Abhinav se puch lete sawal ki Supratim bhi saath mein hai. तो अभी जैसे गरुड़ पुराण का जिक्र हो रहा था, तो हालांकि ऐसा बात होना नहीं चाहिए सबके घर में. मेरे फादर की डेथ हुई लास्ट ईयर, तो जो दसवें के पहले होता है 10 दिन वो गरुड़ पुराण का वाचन होता है, तो मैंने उसको सुना भी था चुप बैठ करके. वो जो वातावरण क्रिएट होता है, हम एनवायरनमेंट की जब बात करते हैं किसी हॉरर फिल्म की, सुप्रतिम आपके साथ में तो आप दोनों लोग बेहतर उसको बता पाएंगे. ये पहले हम लिखते हैं कि कहाँ कहानी घट रही है. जब भी कोई भूतिया कहानी पढ़नी शुरू करते हैं तो रात के 12 बजे हैं या एक वीरान जंगल है, तो वातावरण जो देहरादून में आपने शूट किया है उससे कितनी मदद मिली आपको उस कल्पना को जीवंत करने के लिए जो शुभो ने लिखी है कागज़ पर? So, पहले तो मैं शुरू करूँगा, मैंने इतना कुछ नहीं पढ़ा जितना शुभोदा ने पढ़ा. मैंने सिर्फ स्क्रिप्ट पढ़ी और मुझे लगा कि ये करना चाहिए. दूसरा, जो वातावरण की बात है, तो वातावरण एक्चुअली क्रिएट होता है फिल्म में एक डेथ के बाद, ठीक है. एंड द आइडिया वॉज कि जब हम इनिशियल डिस्कशन कर रहे थे और रेकी पे गए, हमने एक घर देखा जो बहुत यू नो हॉन्टेड लग रहा था, भूतिया लग रहा था. सो एवरीवन वाज एक्साइटेड कि अरे यहाँ करते हैं, यहाँ करते हैं, ये है वैसा. देन मैं और शुभदा बाहर आके खड़े हो गए एंड हमने दोनों ने एक दूसरे को देखा एंड हमने कहा यहाँ नहीं करेंगे. और हमने आई थिंक देहरादून के सबसे प्रिटीएस्ट फार्म हाउस में शूट लोकेशन चुना, क्योंकि आइडिया ये था कि ये जो जिस तरह का हॉरर है ये फिल्म में एक सिचुएशन के बाद शुरू होता है, उससे पहले एक नॉर्मल लाइफ है. सो वी एक्चुअली वांट टू एग्जीक्यूट कि सब कुछ ठीक चल रहा है, सब कुछ बहुत सुंदर सुंदर है, शादी का माहौल है, बट अगर एक चीज़ गलत हो गई तो वो माहौल किस तरह से बदल जाता है. देन दैट फार्म हाउस, वो जो फार्म हाउस लाइटों में जगमगा रहा है, वो लाइटें जब बंद होती है तो कितना हॉन्टिंग लगने लगता है. सो आइडिया वही था कि एक परिवार जिसमें सब कुछ नॉर्मल है, सब एकदम हेल्दी, हंसी खुशी सब चल रहा है, लेकिन जब कोई चीज़ चेज कर रही है और उन्हें पता ही नहीं है क्या चेज कर रहा है, तो हर किसी की सिचुएशन कैसे डिटीरियोरेट हो रही है, हर कोई कैसे धीरे धीरे डल होता जा रहा है, माहौल कैसे धीरे धीरे डल होता जा रहा है. एज शुभदा सेट की वो माहौल क्रिएट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी था इस फिल्म के लिए, कि ऑडियंस हमेशा एज पे रहे, ना कि वो जंप स्केयर से वो करना था. अभिनव, I love you. Love you too. यार चल रहा बढ़िया. जब कुछ अच्छा हो जाता है तो यही होता है. It's so sweet यार. जी. Hello. Hi everyone. This is Siddharth from Take One Network. First, many congratulations. Amazing first 5 minutes that we've seen. You know, बहुत उत्सुकता हो गई अभी देखने के लिए कि और क्या होने वाला है. My question is to Mukti. This doesn't seem to be an easy part to play, and were there any challenges which you faced while shooting for the film, and is there any specific prep which you did for the film? Okay, the
first call that I received when I heard the name of the film, of course, A Wedding Story. I thought there is romance, there is drama for sure, but I was not expecting horror at all. And I remember going through the narration, I had like, you know, I couldn't even blink, and I was like, is that even true? And forget Googling. My father is an ardent reader, and also he knows Gita aur unke sare adhyay unko zabani yaad hai. To maine jaise hi pucha to unhone bola ye hota hai, aisa kuch manne ya janne wali baat nahi hai. You know, you believe a square is a square, a circle is a circle, earth is round. Nobody is questioning all these things. So they're like, you can't question. I was like, ye to bahut zamanon se ho raha hai. So I remember that and how intrigued and curious I became over time over, you know, this topic. And I don't even want to say further. Something like that after the shoot happened in my family. I don't want to mention it, but it happens. And we were so busy in other things and we didn't even like how inhone bola na ki tithi kya thi wo bhi nahi pucha. And when the second one happened, we got to know, so then we did puja and everything, but everything is fine. And my family actually didn't want to believe in, like, you know, you don't want to question it, you don't want to ask, or you don't even expect something like that will happen. But when things go wrong, how do you make sense of what is real, what is not, how to question things, and how to get answers that why me, or, you know. So I think it was quite a challenge going through that internal turmoil, that is it even real, or is it, you know, something that you are imagining, what will happen, because you know the family and you know that each one of us became like so thick. So knowing that and also finding associations in your, you know, from your real life, you find that connect, you find the love. But how do you think of the person that you love the most to die, right? So I think there is everything. There is romance, there is the cast, and I think Peelu ma'am is not here, but she played my mother, the father. Dadi is adorable. She calls me Preeti. Even now, she's like, hello, Preeti. Kya kar rahi hai? So that is a connect that as, you know, as a cast and the crew that we had and we still have. And I genuinely want to say that this, the, you know, the graph of what we went through and also what we, you know, read through, translating it on screen to finding it, you know, even on the edit, from seeing the transition after the music, I hope you guys really like it. But I genuinely enjoyed, and I because I went through it also, so I was going through various emotions, and I'm very glad that you asked this question, and thank you. I hope you guys enjoy the film. Thank you. Thank you. So when it comes to the preparation, I feel there is for any character, one is the physical aspect and one is the mental aspect, how he thinks, how he approaches things in his life. My challenge to a certain extent here was I'm playing a Punjabi guy, and I was very particular that it shouldn't go over the board. वो ओवर नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई दफ़ा होता है कि स्पेशली व्हेन आई सी मराठी कैरेक्टर्स, वो जब कैरिकेचर हो जाते हैं ना, तो ऐसे दिल को लगता है कि नहीं यार ऐसे कोई नहीं बोलता है. सो आई जस्ट वांटेड टू मेक श्योर दैट समथिंग लाइक दिस डजंट हैपन विद पंजाबी. हैविंग सेड दैट, प्रिपरेशन आई फील इट बिकम्स वेरी इजी व्हेन योर राइटर एंड योर डायरेक्टर दे आर सॉर्टेड. सो इट्स लाइक अ प्लैटर आपको दी जाती है, दीज आर द थिंग्स. भाई से ख़राब मत करना, बस ये हमने सब प्रिपेयर करके रखा है. सो आई गेस बिकॉज ऑफ अ टीम लाइक दिस एज एन एक्टर, आपका जॉब बड़ा आसान हो जाता है. एंड व्हाट माय, अब लाइक दूसरा सवाल था कि मेरा अप्रोच चेंज कैसे हुआ. आई फील
after every project you learn certain things, and the best part of this profession is through the characters that you play, you address your vulnerability. So jo bhi kirdar aap nibhate hain uske baad, I guess as an individual deep down you are a changed individual, I feel. Thank you. So जब हम स्टोरी डिस्कशन कर रहे थे, सो बहुत बार ना एक क्वेश्चन आया वैभव की तरफ से कि यार सब बिकॉज फिल्म में जो कैरेक्टर है उसको लेके, तो हमारा डिस्कशन हुआ और मैंने वैभव को बोला यू जस्ट हैव टू ट्रस्ट, एंड जो ब्लाइंड ट्रस्ट किया है उसके बाद वैभव ने कभी भी किसी भी तरह का सवाल नहीं किया, एंड फिल्म पूरे होलसम में इन्होंने देखी है, कभी भी अपने कैरेक्टर को लेके फिल्म नहीं देखी है. सो ही एक्टेड सो ब्रिलियंट बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज ही सी फिल्म एज अ फिल्म नॉट हिज पार्ट. और वो देख के आया व्हेन आई थिंक स्क्रीनिंग रखी थी और वैभव ने फिल्म देखी, ही एक्चुअली क्राइड एंड ही सेड कि यार यही चाहिए था. आई जस्ट वॉन्ट टू एड बिकॉज सारे ही एक्टर्स बहुत ब्रिलियंट हैं, बट एक एक्टर के लिए फिल्म को पूरी फिल्म की तरह देखना इज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज वो अपना ही पार्ट ढूंढते हैं हमेशा, बट वैभव इज नॉट लाइक दैट. फॉर दैट ऑनेस्टी जो जिससे आपने यहाँ पे इतनी सारी बातें बताई और बहुत कुछ सीखने को मिला इससे, थैंक यू सो मच. वील हैव अ क्विक फोटो अप विद द टीम. या वन विद द एंटायर टीम एंड देन द कास्ट. ओके we good, thank you. We good. विनय मुक्ति कर. जेंट्स फर्स्ट. ओह या जेंटल लेडीज. वन चैनल देखिए आप. अब लेडीज फर्स्ट. मुक्ति जी सेंटर में या वेडिंग स्टोरी नहीं दिखेगा. दिख जाएगा वो. प्लेसमेंट तो अच्छी है सर. Thank you. इतने सन्नाटे में भी नवर डालते हैं. कुछ बुरा नहीं हो रहा, तो क्या हो गया भाई? मैं शॉक्ड हूँ. आज सबको जाना है दूसरी जगह. Thank you so much, ladies and gentlemen.